दोस्तों, ये कोई बड़ा सा ट्रक नहीं बल्कि एक खराब एरोप्लेन है जिसको ट्रक में लोड करके एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा रहा है। तो क्या एयरलाइन इसको किसी को भी फ्री में दे देती है? और जो चीज़ एयरलाइंस वालों के काम की नहीं रहती वो लोग इनको खरीद कर क्या करते हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, कई बार इन एरोप्लेन को ले जाते समय ड्राइवर ये भूल जाता है कि रास्ते में कई सारे फ्लाईओवर और ब्रिज का सामना भी करना पड़ेगा। ऐसे में अगर ये प्लेन कहीं अटक जाते हैं तो ड्राइवर ट्रक को छोड़कर ही भाग जाते हैं। लेकिन एयरलाइंस वाले इतने बड़े एल्यूमिनियम से बड़े प्लेन को किसी को भी फ्री में नहीं देते हैं, बल्कि कंपनी एक प्लेन के ढांचे को 2 से 5 करोड़ रुपए चार्ज करती है। आखिर इनको खरीदता कौन है? तो दोस्तों, ये प्लेन कबाड़ में नहीं बिकते हैं, बल्कि इनको होटल या रेस्टोरेंट के मालिक द्वारा खरीदा जाता है, क्योंकि ऐसी यूनिक जगह पर घूमना और खाना खाना लोग काफ़ी पसंद करते हैं। वीडियो पसंद